हिकअप्स एक छोटी सी प्रॉब्लम या बिग बायोलॉजिकल मिस्ट्री। आइए जानते हैं द रीजन बिहाइंड हिकअप्स। हिकअप्स यूजुअली अकर ड्यू टू द एबनॉर्मल कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायाफ्राम। यह आपका नॉर्मली ट्रिगर कैसे होता है? जब आप कई बार जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या फिर आप कार्बोनेटेड ड्रिंक्स कंज्यूम करते हैं, उस टाइम पर आपका स्टमक स्वेल हो जाता है, जिसकी वजह से आपका डायाफ्राम प्रॉपरली कॉन्ट्रैक्ट या रिलैक्स नहीं हो पाता है। दैट लीड्स टू द इम्बैलेंस in between diaphragm and glottis muscles. It leads to close it quickly, producing the classic hiccup sound. So hiccups are nothing but a tiny miscommunication in between your nervous system and diaphragm. So for more interesting facts, kindly subscribe our channel.